शुरू है। गोश्त के लिए अब हम चावल ऐड करेंगे इसमें। अच्छा, इसमें पानी कम हो गया, पानी खुश्क हो गया। अब हम इसको दम पे रखेंगे। स्टार्ट डालेंगे गाजर। यहाँ से भाप निकलता है। ये किस लिए? ये भाप निकलता है। अच्छा अच्छा, भाप निकालने। जीरा पाउडर, खुशबू के लिए जीरा पाउडर।
कर दिया गया ये ऊपर से डेकोरेशन के लिए डालते हो ना? सही। सरखाना मार दे हाँ जायचा वाढ अरे मला त्याला रुपये वाटता हाँ Gracias.